ये किसका पापा है? ये मेरा पापा नहीं है इतना काला। यह तो मेरा भी पापा नहीं है, मेरा पापा तो सफेद है। ये मेरा पापा नहीं है, मेरा पापा का पैर नहीं होता है। तुम लोग चुप रहो, ये मेरा पापा है। मेरे पापा कब आएंगे? मुझे जोर से भूख लगा है। अब बताओ यह किसका पापा है? ये तो मेरा पापा नहीं है। ये मेरा पापा नहीं है, मेरा पापा हरा कलर का है। ये मेरे पापा है। यह वाला किसका पापा है? बिना पैर वाला मेरा पापा नहीं है। ये मेरा पापा है। मेरा पापा कहाँ है? अगर तुम्हारा पापा चाहिए तो मेरा एक काम करना पड़ेगा। जो वीडियो देख रहे हैं वह वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, तब देंगे। प्लीज दोस्तों आप लोग लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए। क्या ये पापा तुम्हारा है? हाँ ये मेरा पापा है।